ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين. هم سمجھ رہے ہیں ماضی کی اقسام، اس کا لیسن نمبر 1 ہم کر چکے ہیں، اسی کی کنٹینویشن میں آج ہم سمجھیں گے مزید ماضی کی اقسام. ماضی کی کئی اقسام ہیں، 6 اقسام ہیں، اور ان کا تعلق تو اصل میں اردو سے ہے. عربی میں بہت زیادہ ہم اس کو ڈیفرینشیٹ نہیں کر سکتے، لیکن ہم مفہوم کے اعتبار سے ہم عربی کے اندر بھی ماضی کو کئی طرح سے اقسام میں بتا سکتے ہیں. پہلی ہے ہمارے پاس ماضی بعید، پھر ہے ہمارے پاس ماضی استمراری، ماضی شکیہ، ماضی قریب، ماضی تمنائی، ماضی شرطیہ. اس طرح ہم یہ 6 اقسام ہم ایک ایک کر کے سمجھیں گے، اور کیسے بنائیں گے ہم عربی میں اس کا رول بھی ہم دیکھیں گے. ماضی بعید، ماضی بعید کا مطلب ہے کہ بہت دور کا ماضی، یعنی ایسے مفہوم پیدا ہو گیا کہ وہ کبھی گیا تھا. کتبا ایک سمپل ماضی ہے، ماضی کا ہی صیغہ ہے، پہلا صیغہ ہے، اس نے لکھا. کانا کتبا، اس نے لکھا تھا، یہ جو تھا کا مفہوم ہے یہ کانا کی وجہ سے پیدا ہوا ہے، اور اس سے ماضی بعید کے مفہوم پیدا ہوتے ہیں. کیسے بنائیں گے؟ کانا پلس پہلے ماضی، پہلے ماضی سے پہلے ہم کانا استعمال کر لیں گے. اب پوری گردان ہے، کیونکہ اب جیسا فعل ہے ویسا ہی ہمیں اس کے آگے لکھنا پڑے گا، اور جو گردان ہم نے پہلے کانا کی تھی وہ اور ماضی کی جو گردان تھی ان دونوں گردانوں کو ہم نے ملا لیا. ایک دفعہ ہم پڑھ لیتے ہیں تاکہ یاد ہو جائے، اور آپ کو اس کی اورل پریکٹس ہی کرنی پڑے گی، اورل پریکٹس کریں گے تو یاد ہوگا. کانا ذہبا، وہ گیا تھا. کانا ذہبا، وہ دو گئے تھے. کانو ذہبو، وہ سب گئے تھے. کانت ذہبت، وہ ایک مونس گئی تھی. کانتا ذہبتا، وہ دو مونس گئی تھی. کننا ذہبنا، وہ سب مونس گئی تھی. کنتا ذہبتا، تو ایک مذکر گیا تھا. کنتما ذہبتما، تم دو مذکر گئے تھے. کنتم ذہبتم، تم سب مذکر گئے تھے. کنتا ذہبتا، تو ایک گیا تھا. کنتما ذہبتما، تم دو گئے تھے. کنتم ذہبتم، تم سب گئے تھے. کنتی ذہبتی، تو ایک مؤنث گئی تھی. کنتما ذہبتما، تم دو مؤنث گئی تھی. کنتن ذہبتن، تم سب گئی تھی. کنتو ذہبتو، میں گیا تھا. کننا ذہبنا، ہم دو گئے تھے. کننا ذہبنا، ہم سب گئے تھے. دوسری قسم ہے ہمارے پاس ماضی استمراری، یہ کیسے بنائیں گے؟ یہ بنے گا مضارع سے. ماضی استمراری اس ماضی کو کہتے ہیں جس میں کام مسلسل جاری ہے، جیسے کہ کنٹینیوس. اردو میں جیسے ہم کہتے ہیں نا یکتبو، وہ لکھتا ہے، لیکن ویسے اگر ہم کہتے ہیں وہ لکھتا تھا سے مراد یہ ہوتا ہے کہ وہ لکھتا تھا یا لکھتا ہی رہتا تھا. اس طرح کا مفہوم ہم عربی میں کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ کہ کانا فعل مضارے کے ساتھ لگا دیں. کانا یکتبو، وہ لکھتا تھا، وہ لکھا کرتا تھا. یہ کنٹینیوس کا مفہوم پیدا ہو گیا ہے عربی میں. یہاں بھی کانا اور متعلقہ فعل مضارے کی گردان ساتھ ساتھ چلے گی، جیسے کہ ہم نے پیچھے کیا تھا، اسی طرح ہم یہاں پہ بھی گردان کرنی پڑے گی. رول ہمارے پاس قاعدہ یہی ہے کہ ماضی میں کام مسلسل ہونے کا، ماضی میں کام کے مسلسل ہوتے رہنے کا مفہوم ہمیں اس طرح سے پیدا کر سکتے ہیں کہ کانا کے ساتھ ہم فعل مضارے لگا لیں، اور یہ اب ماضی ہوگا، یہ حال نہیں ہوگا. کانا لگنے سے ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ وہ ایک مذکر لکھتا تھا. کانا یکتبانی، وہ دو مذکر لکھتے تھے. کانو یکتبونا، وہ سب مذکر لکھتے تھے. کانت تکتب، وہ ایک مؤنث لکھتی تھی. کانتا تکتبانی، وہ دو مؤنث لکھتی تھی. کننا یکتبنا، وہ سب مؤنث لکھتی تھی. کنتا تکتب، تو ایک مذکر لکھتا تھا. کنتما تکتبانی، تم دو مذکر لکھتے تھے. کنتم تکتبونا، تم سب مذکر لکھتے تھے. کنتی تکتبینا، تو ایک مؤنث لکھتی تھی. کنتما تکتبانی، تم دو مؤنث لکھتی تھی. کنتنا تکتبنا، تم سب مؤنث لکھتی تھی. کنتو اکتب، میں لکھتا تھا. کننا نکتب، ہم دو لکھتے تھے. کننا نکتبو، ہم دو لکھتی تھی. ہم سب لکھتے تھے. ہم سب شکیہ، ماضی شکیہ بتا رہا ہے کہ کوئی کام ہوا تھا لیکن ہمیں کنفرم نہیں ہے کہ وہ کام ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا. کتبا، اس نے لکھا. یکون کتبا، اس نے لکھا ہوگا.
अभी तक हमने देखा है माजी, माजी बईद में कानों की कुर्बान भी माजी वाली थी और पेड़ की कुर्बान भी माजी वाली थी, दोनों माजी थी, इसलिए माजी के मायनों में माजी बईद के मायने पैदा हो गए। माजी इस्तमरारी कैसे पैदा हुआ कि हमने काना माजी वाली कुर्बान को मुजारे फेल के गर्दान से मिला लिया, यानी इन दोनों कंडीशन में काना की गर्दान माजी ही वाली हुई। ठीक है, इस्तमरारी में जो मुजारी था उसके आगे हमने काना लगाया पास्ट टेंस वाला, इसे इस्तमरारी के मायने बदला हो गया। अब हम मुजारे वाला काना लगा रहे हैं, जब जमाने माजी में होने के मुतालिक शक पाया जाएगा तो उसको हम कहते हैं कि ये माजी शकिया है, जैसे उसने लिखा होगा या वो लिख चुका होगा। अब शक पैदा करने के लिए हम माजी से पहले पहले माजी से पहले हम यकूनों वाली गर्दान लगाएंगे। ठीक है, कतबा उसने लिखा, यकूनों कतबा उसने लिखा होगा, किसी काम के होने के मुतालिक शक पाया जा रहा है, यकूनों प्लस पहले माजी। उसी तरह पूरी गर्दान करनी पड़ेगी, यकूनों दहाबा वो एक गया होगा, यकूनानी दहाबा वो दो गए होंगे, वो सब गए होंगे, सकून जहाबत वो एक मोनस गई होगी, सकूनान जहाबता वो दो मोनस गई होंगी, यकुन्ना जहाबना वो सब मोनस गई होंगी, सकून जहाबता तू एक मुजक्कर गया होगा, सकूनान जहाबतुमा तुम दो मुजक्कर गए होंगे, तकूनूना जहाबतुम तुम सब मुजक्कर गए होंगे, तकूनीना जहाबती तू एक मोनस गई होगी, तकूनानी जहाबतुमा तुम दो मोनस गई होंगी, तकुन्ना जहाबतुन्ना तुम सब मोनस गई होंगी, अकून जहाबतुम मैं गया होंगे, नकून जहाबना हम दो गए होंगे, नकून जहाबना हम सब गए होंगे। अब हमारे पास माजी करीब, कतबा माजी करीब का मतलब है कि वो अभी किसी काम का जमाने हाल में ही मुकम्मल हुआ हो, मतलब वो गया, उसने लिखा है, वो लिख चुका है, प्रेजेंट परफेक्ट के मायने हमें बेसिकली इसमें शो करने हैं। कतबा उसने लिखा, और ये अब आप आराम से पैदा कर सकते हैं कि पहले माजी के साथ पद का इजाफा कर दिया जाए, पद कतबा उसने लिखा है, वो लिख चुका, किसी काम के थोड़ी देर कबल या माजी करीब में होने का मफहूम पैदा होता है, और जुमला बहुत आसान है, पद के साथ पहले माजी लगा दें, पद की गर्दान नहीं होती, अल्लाह का शुक्र है। अगर फाइल जमीन की सूरत में हो तो काना यकूनों और फेल का सीगा एक जैसा होगा, कि अगर जमाइल में आ रहा है तो फिर दोनों में जमाइल का सीगा एक ही रहेगा। काना कतबा कानू कतबू कानू यक्तुबूना यकूनू ना कतबू, इसमें जमीन गायब है, इसीलिए दोनों के सीगे सेम सेम है। फाइल अगर इसमें जाहिर है उसके बाद वाला फाइल, यानी इसमें इसके बाद फाइल यानी इसमें जाहिर आएगा जो अब काना का इसम कहलाएगा, इसके बाद असल फेल इसमें जाहिर के सीगे के मुताबिक आएगा, यानी वाहिद तमाम मुज़क्कर मौनस वगैरह आएगा। इन दो मिसालों को हम पहले समझते हैं। यकूनी मुअल्लिमु कतबा, यकूनी मुअल्लिमु कतबा एक उस्ताद ने लिखा, यकूनी की वजह से क्या आए तब्दील हुए, यकूनी लगाने से माजी शकिया के मायने पैदा होते हैं, तो उस एक उस्ताद ने लिखा होगा। ठीक है, यकूनी मुअल्लिमु कतबा एक उस्ताद ने लिखा होगा, कतबा जो फेल है वो वाहिद आया है। ठीक है, क्योंकि अल मुअल्लिमु वाहिद था, यकूनू भी वाहिद आए, तीनों वाहिद आए, यहाँ जुमला आसान है। आगे देखते हैं, यकूनू वाहिद आए लेकिन यहाँ पे अल मुअल्लिमुना तमाम है, इसीलिए ये काना इसका ये इसम हो गया यकूनू, और अब ये काना का इसम है अल मुअल्लिमुना, इसके बाद जो फेल आ रहा है वो इसकी इसम के मुताबिक आ रहा है, ये अब वाहिद नहीं आ रहा है, और फिर कल ये शुरू में होता अगर तो ये भी वाहिद हो जाता है, लेकिन चूंकि ये फेल शुरू में नहीं है, ऐसा खबर आया है, इसीलिए ये दूसरी मिसाल है। तकून अल मुअल्लिमातु कतबना, तकून मुअन्नस के लिए आया है, अल मुअल्लिमातु सानिया सानियों ने कतबना सानियों ने मुअल्लिमात ने लिखा होगा, तकून वाहिद में आया है और कतबना जमा की सीगे में आया है। कान अल मुअल्लिमुना कतबु, काना वाहिद की सीगे में आया है, काना वाहिद है, अब यहाँ पे माजी किया था, अब कान अल मुअल्लिमुना कतबु काना यहाँ पे माजी बईद के मायने पैदा करेगा, कानल मुअल्लिमुना थे यानी मौल उस्ताद ने लिखा था, तबू
उस्ताद ने लिखा था कानल मौलिमुना यक्तुबुना, और यहाँ पे हम होगा कानल मौलिमुना यक्तुबुना, ये माजी इस्तेदारी हो गया क्योंकि यक्तुबुना काना के साथ आया है, तो यहाँ पे माजी लिख रहे थे कानल मौलिमुना माजी इस्तेदारी बना उस्ताद लिख रहे थे। मुजारे को मुस्तकबिल के साथ खास करने के दो तरीके हम पढ़ चुके हैं, और वो तरीका था सौफा और सा का इजाफा। लफ्ज़ अल्लाह भी मुजारे के मायने मुस्तकबिल के साथ खास कर देता है और ये भी माजी शक्तियाँ बन जाता है। या अल्लाह भी यूज हो सकता है मुजारे के मायने के साथ, और यहाँ पे माजी में अगर आता है तो ये ला अल्लाह माजी शक्तियाँ बना देता है और मायने जो है वो मुस्तकबिल के बन जाते हैं। ला अल्लाह के इस्तेमाल के हवाले से दो बातें आप जहन नशीन कर लीजिए। ला अल्लाह कभी किसी फेल से पहले नहीं आता, बल्कि ये हमेशा किसी इस्मे जाहिर पर या किसी जमीर पर दाखिल होता है। फेल से पहले ला अल्लाह नहीं आता, ठीक है, और ये इस्मे जाहिर पर आता है या फिर जमीर पर आता है, सिर्फ इस्म पर आ सकता है। ला अल्लाह के इस्तेमाल के हवाले से दो बातें और देख लीजिए। पहली तो हमने देख लिया कि ये फेल से पहले नहीं आता, और दूसरी बात ये है कि ला अल्लाह भी इन्ना की तरह अपने इस्म को नसब कर देता है। ला अल्लल मुअल्लिमु कतबा मक्तूबा, अब ला अल्लाह की वजह से अल मुअल्लिमु था अल मुअल्लिमा हो गया, इस्म से पहले आया फेल से पहले नहीं आया। जुमला इस्मिया बना, यहाँ पे फेल को बाद में लिख दिया गया है, फेल खबर की तरह आ रहा है और मक्तूबा इसका मफूल है। ला अल्लल मुअल्लिमा कतबा मक्तूबा, तो यहाँ पे अल मुअल्लिमा फाइल होते हुए भी मुक्तदा होते हुए भी नसब हालत में है, रफा हालत में नहीं है ला अल्लाह की वजह से। ला अल्लल मुअल्लिमा कतबा मक्तूबा, शायद उस्ताद ने एक खत लिखा होगा, या ला अल्लाहु कतबा मक्तूबा, या शायद उसने एक खत लिखा होगा। ला अल्लल मुअल्लिमा यक्तुबु मक्तूबन, शायद उस्ताद एक खत लिखेगा। ला अल्लल मुअल्लिमीना यक्तुबुना मक्तूबा, शायद उस्ताद एक खत लिखेंगे। माजी तमन्नाई, माजी तमन्नाई लह इजाफे से बन जाते हैं अगर हम पहले माजी के ऊपर लहता लगा देंगे तो उससे काश के मायने पैदा होते हैं, जिसे हम माजी तमन्नाई कहते हैं। इसके ख्वाहिश के मायने पैदा हो जाते हैं और तमन्ना के मायने पैदा हो जाते हैं। इसकी भी कवायद ला अल्लाह वाले हैं, यानी ये इसमें जाहिर पर ही आता है, फेल से पहले नहीं आता और अपने इसम को ये हालत नसब में कर देता है। लैतल मुअल्लिमा कतबा, काश उस्ताद ने लिखा होता। लैतमा कतबा, या लैतनी कुंतु तुराबा, ए काश। लैतनी, ए काश, कुंतु तुराबा, काश में मिट्टी होता। माजी शर्तिया, माजी शर्तिया में दो फेल आते हैं, एक शर्त और दूसरा जवाबी शर्त। अगर तू होता तो काटता, इफ एंड बट्स वाला हमारे पास कंडीशन है। लो जरा था लहसत्ता, लव करा तुम लनजह तुम, अगर तू बोटा बोता तो काटता। लो जरा था लहसत्ता, लो करा तुम, अगर तुम पढ़ते, तुम सब पढ़ते तो तुम जरूर, तुम सब लाजमी कामयाब होते। लव और ला से हमें इसमें तब्दील करनी है, शर्त पर लो आएगा और जवाबी शर्त पर ला लगाने से माजी शर्तिये का मफहूम पैदा हो जाएगा। लफ्ज़ लो कभी काश के मायने देता है, इसकी पहचान ये है कि ऐसी सूरत में जुमले के जवाब में शर्त नहीं आता, कभी कभी ये माजी तमन्नाई भी हो सकता है, जैसे लव कानू या लमून। अब इसमें जवाब शर्त नहीं आई है, ला नहीं आई है दूसरे जुमले। उर्दू में तर्जमा करें, माजी की इस्लाम भी बतानी है, फेल भी याद करने हैं और कन्फर्म भी करने हैं, आपने गर्जानी भी करनी है, इनके दोबारा मादे लिखने हैं। फुल्ला हफीजा शईर अदीबा साहिबन असहाबन रजा नजहा समीआ कबीलुन अकला जरा हसदा या जईदु। एक मिसाल कर लेते हैं, बाकी तमाम आप खुद करेंगे आप, क्योंकि लेक्चर ऐसे बड़ा हो रहा है। मेरा टारगेट होता है कि मैं 20 मिनट से ज्यादा का लेक्चर ना दूं। या जईदु, ए जैद, लिमा गजीबतिल मुअल्लिमतु, लिमा क्यों, गजीबतिल मुअल्लिमतु, गुस्सा हो रही थी मुअल्लिमा, अला उख्तिका, तेरी बहन पर, गजीबतिल मुअल्लिमतु अला उख्तिक, उस्तानी गुस्सा क्यों हो रही थी तुम्हारी बहन पर। माँ कानत, माँ कानत हफिजत, माँ कानत उसने नहीं, उसने याद नहीं किया था अपना सबक, दुरूसहा, माँ कानत वो नहीं थी हफिजत याद करने वाली, उसने याद नहीं किया था दुरूसहा उसका अपना सबक। हल अंता तहफुजु कुल्ला यौमिन दशक, हल क्या, अंता क्या तुम, तहफुजु याद करते हो, कुल्ला यौमिन हर रोज, दशक का अपना सबक, क्या तुम हर रोज अपना सबक याद कर लेते हो। अना कुंतु आफजु कुल्ला यौमिन, अना कुंतु, अना कुंतु, हाँ मैं याद करता हूँ, याद कर लेता हूँ, आफजु मैं याद कर लेता था सबक, कुल्ला यौमिन हर रोज, लेकिन बिल अफसी लेकिन कल जो गुजरा हुआ दिन है, मा हफिज़्तु मैंने कल याद नहीं किया।
अब अगर यहाँ पे हम मिसाल देखिए, कुंता आफजू यहाँ पे फेले मुजारे के ऊपर कुंता लगा है, फेले मुजारे के ऊपर कानों की गर्दान होती है, तो हमारे पास माजी समरारी के मायने पैदा होते हैं, यानी मैं यहाँ पे तर्जुमा हुआ कि मैं हिफ्ज कर लेता था, कर रहा था या करता था हर रोज, लेकिन कल मैं हिफ्ज नहीं कर सका, कल मैंने हिफ्ज नहीं किया। तो यहाँ पे जो कुंता आफजू इस्तेमाल हुआ है ये है माजी समरारी। कानत हफिजत ये माजी, यहाँ पे काना भी माजी है और हफिजत भी माजी है, तो ये दोनों जो है वो माजी में है, इसीलिए हमारे पास माजी बईद के मायने में आएगा। माँ कानत हफिजत होगा माजी बईद, कि वो याद नहीं करती थी अपना दर्श। हल वलद होगा फिल बईद, क्या तुम्हारा बेटा हमारा लड़का फिल बैत घर में है। कद खराजल आन, कद का इजाफा हुआ है, कद हमारे पास माजिए कही, यहाँ पे कद खराजा की वजह से कद लगाने से माजिए कही के मायने पैदा हुए हैं कि वो अभी निकला है। वह आईना यूसुफ, और यूसुफ कहाँ है, लअल्लहू ज़हबा इलल मस्जिद, अब लअल्ला का इजाफा हुआ है, लअल्ला से हमें माजिए लअल्लहू शायद वो ज़हबा गया है मस्जिद की तरह माजिए किया है। लो कुन्ना नस्माऊ औ नाकिलो मा कुन्ना फी अस्हाबिस सईर, लो यहाँ पे माजी तमन्नाई है, लो कुन्ना अगर हम होते सुनने वाले और अकल करने वाले, मा कुन्ना तो हम ना होते, फी अस्हाबिस सईर जहनुम के लोगों में से, वमा जलमूना और हमने जुल्म नहीं किया, वला किन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, कानू के साथ यज़लिमून आया, इसका मतलब है ये माजे समरारी है कि वो अपने साथ जुल्म करते रहते थे, एक वक्त नहीं था कि वो जुल्म करते थे बल्कि गुनाहों में मुब्तला रहते थे, इसलिए वो अपने साथ जुल्म करते रहते थे। लेकिन यहाँ पे वो शायद शुक्र करते हैं। पुरानी मसाले लकद नसरकुम अल्लाह बिबद्रिन, लकद कद लगदाया कद नसर, ये जंगे अहद का वाकया है कि वहाँ पे अल्लाह ताला बता रहे कि अल्लाह ताला ने बदर के मौके में भी तो तुम्हारी मदद कर की थी। वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून, कुंतुम आया है कि तुम खाते थे, तुमूना मुजारे के ऊपर कुंतुम आया है मतलब कि तुम लोग खाते थे, माजी समझारी है। लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून, कानू यामलून यानी कि तुम ये करते रहते थे। लकद रजी अल्लाह अनिल मोमिनीन, और अल्लाह ताला राजी हो चुका है मोमिनों से, अब का इजाफा हुआ है रजी अल्लाह पे, तो ये यहाँ पे माजी करीब का मफहूम पैदा करेगा। बारकल्लाहु ली वलकुम।